अगर आप इस क्वेश्चन का आंसर जानना चाहते हैं, सॉल्यूशन जानना चाहते हैं कि ये किस तरह से बेसिक तरीके से हल किया गया है, तो कमेंट सेक्शन में यस लिखें। तो हम इसको हल करके इसकी बेसिक पूरी डिटेल जानकारी देके इसका आंसर, इसकी लिंक रिप्लाई सेक्शन में आपको हम पर्सनली आपके कमेंट में सेंड करेंगे। तो जल्दी से कमेंट सेक्शन में यस लिखें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि इस क्वेश्चन का आंसर आपको जल्दी से जल्दी मिल सके। थैंक यू वेरी मच, गॉड ब्लेस यू, कीप स्टडिंग एंड गेट सक्सेस।